पेड़ पौधे और खूबसूरत सा मौसम दिखाई देगा आपको। तो चलिए आज मैं लेके चलती हूँ ग्वालियर का जू। तो मैंने ग्वालियर की चिड़ियाघर में प्रवेश ले लिया है। 60 रुपये पर पर्सन है, तो आप आ सकते हैं। ये देखो चारों तरफ कितना खूबसूरत है, मतलब जाते ही पेड़ पौधे और ग्रीन शांति। ये सॉन्ग सुनो कितने बड़े बड़े हैं। अच्छा शुतुरमुर्ग, हाँ ये रहा शुतुरमुर्ग। बहुत सारी फैमिलियाँ आई हुई हैं और ये बच्चे हैं। क्या खाता है? बात कर रहा क्या? हाय। जू का फुल ब्लॉग मेरे चैनल पे आ चुका है, तो जल्दी से जाओ और देखो, कमेंट करो कैसा लगा। बहुत सारे जानवर हैं यहाँ पे, मतलब मगरमच्छ, टाइगर, वाइट टाइगर, बंदर, सब कोई है। तो जल्दी से जाओ और मेरा पूरा ब्लॉग देखो।